नमस्कार, जय हिंद। मैं अंकित मिश्रा स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल एग्जाम तक पर। दोस्तों, आज हम हिस्ट्री के पार्ट 4 लेकर आपके बीच उपस्थित हूं। दोस्तों, जैसा कि अगर आप एग्जाम तक चैनल से जुड़े हुए हैं तो आपको पता ही होगा कि इस समय हम हिस्ट्री के क्रमबद्ध वीडियो से अध्ययन कर रहे हैं और हमने पार्ट 1 में भारत पर अरबों के आक्रमण, मोहम्मद बिन कासिम और महमूद गजनवी के बारे में पढ़ा। पार्ट 2 में जाकर हमने मोहम्मद गौरी के बारे में पढ़ा और पार्ट 3 में हमने दिल्ली सल्तनत के बारे में पढ़ा, गुलाम वंश के कुछ प्रमुख शासकों के बारे में पढ़ा, जैसे कि कुतुबुद्दीन ऐबक, फिर आराम शाह, फिर इल्तुतमिश, उसके बाद अपना रुकनुद्दीन फिरोज शाह। तो अभी तक हमने इतना पढ़ लिया है पार्ट 3 तक, 3 वीडियो में। अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप तुरंत नीचे जाइए कमेंट बॉक्स में, वहाँ पर आपको सर्वोच्च सबसे ऊपर आपको लिखा मिलेगा आपको कि इतिहास के क्रमबद्ध वीडियो की प्लेलिस्ट। आप उसमें टच कर दीजिएगा, क्लिक कर दीजिएगा, आपको खुल जाएगा। वहाँ पर आपको पार्ट वाइज पूरे वीडियो मिल जाएंगे और आराम के साथ उसको पढ़ लीजिएगा। उसके बाद आकर आप पार्ट 4 को पढ़िएगा। और आज हम गुलाम वंश के कुछ अतिरिक्त शासकों के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया कि इससे पहले हमने पार्ट 3 में कुतुबुद्दीन ऐबक, आराम शाह, इल्तुतमिश और रुकनुद्दीन फिरोज शाह के बारे में पढ़ा और इसकी उत्तराधिकारी थी रजिया सुल्तान। रजिया सुल्तान जो है इसकी उत्तराधिकारी थी और इससे क्वेश्चन बनते हैं, लगातार क्वेश्चन इससे बनते रहे हैं और ये बेहद इंपॉर्टेंट महिला है आपकी परीक्षा दृष्टिकोण से। तो पहला क्वेश्चन जो बनता है वो बनता है कि रजिया सुल्तान का शासनकाल कब से कब तक था। तो जान लीजिए, रजिया सुल्तान का जो शासनकाल था वो था 1236 से 1240 ईस्वी तक। 1236 से 1240 ईस्वी तक ये क्वेश्चन बन जाता है यहीं से। अगली बात, बेहद इम्पोर्टेंट बात, अभी तक लगातार पूछा जाने वाली बात, कि ये दिल्ली सल्तनत की प्रथम व अंतिम मुस्लिम महिला शासिका थी। जो दिल्ली सल्तनत है उसकी प्रथम व अंतिम मुस्लिम महिला शासिका ये थी। कौन थी? रजिया सुल्तान थी। ऐसे क्वेश्चन पूछे तो रजिया सुल्तान। रजिया की शादी अल्तुनिया के साथ हुई थी। अल्तुनिया कौन था? तो जो अमीर लोग थे वो एक महिला के अंतर्गत रहना पसंद नहीं करते थे, महिला के दबाव में अपना जीवन यापन नहीं करना चाहते थे। तो अमीरों ने इनको बंदी बना लिया था और उसमें अमीर में एक अल्तुनिया जो था उसी ने ही इसको बंदी बनाया था और उसी से संधि करके इन्होंने उससे शादी कर ली। उसके बाद दिल्ली पर पुनर्शासन करने की इन्होंने कोशिश की, भरसक प्रयास किया, लेकिन वो कोशिश उनकी असफल रही और इसी में उनकी हत्या कर दी गई। इसी में रजिया सुल्तान की हत्या कर दी गई। क्वेश्चन यह भी पूछा जाता है कि रजिया सुल्तान की हत्या कब हुई और कहाँ हुई। तो चलिए जान लेते हैं। तो रजिया सुल्तान की हत्या जो है वो 13 अक्टूबर 1240 ईस्वी को डाकुओं द्वारा कैथल के पास कर दी गई। कहाँ कर दी गई? कैथल के पास कर दी गई। ये क्वेश्चन कई बार बन चुका है, अभी हाल में ही क्वेश्चन पूछा गया था कि कहाँ हुई थी, तो कैथल के पास हुई थी। और ये तो नहीं पूछेगा 13 अक्टूबर, लेकिन 1240 ईस्वी पूछेगा, तो आप इसको जान लीजिए, ये बेहद इंपॉर्टेंट बात है। इसके बाद इसका उत्तराधिकारी हुआ बहराम शाह। उत्तराधिकारी बहराम शाह हुआ, जो बेहद अयोग्य व्यक्ति था। इसके बारे में कोई बेहद जानकारी नहीं मिलती है, या फिर जो जानकारी मिलती भी है वो क्वेश्चन वहाँ से नहीं बनते हैं। मैं उसके बारे में यहाँ चर्चा नहीं करूँगा। चलिए आगे चलते हैं। फिर बहराम शाह का उत्तराधिकारी होता है अलाउद्दीन मसूद शाह। बहराम शाह जो है उसका उत्तराधिकारी होता है अलाउद्दीन मसूद शाह और इसका शासनकाल है 1240 से 1242 ईस्वी। देखिए दोस्तों, जो है क्वेश्चन शासनकाल से डायरेक्ट पूछ लिए जाते हैं, तो आपको हर एक का शासनकाल ज्ञात होना बेहद इंपॉर्टेंट होता है। तो चलिए आगे चलते हैं। अगला है कि ये रुकनुद्दीन फिरोज शाह का पुत्र था। रुकनुद्दीन फिरोज शाह का पुत्र था एवं इल्तुतमिश का पौत्र था।
आप ये जानते ही हैं कि इल्तुतमिश का पुत्र था फिरोज शाह और इसका पुत्र हुआ फिर आपका अलाउद्दीन मशहूद शाह, इसलिए यह इल्तुतमिश का पौत्र हुआ और रुकनुद्दीन फिरोज शाह का पुत्र हुआ। ये बेहद इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जा चुका है। आगे है कि ये बलबन ने षड्यंत्र कर मसूद शाह की हत्या कर दी। इसकी हत्या किसने की? तो बलबन ने की। ये षड्यंत्र करके इसकी मसूद शाह की हत्या कर दी। फिर मसूद शाह का उत्तराधिकारी होता है नासिरुद्दीन महमूद। नासिरुद्दीन महमूद फिर इसका उत्तराधिकारी होता है। यहाँ से अलाउद्दीन मसूद शाह की बात खत्म होती है। अब हम बात करेंगे नासिरुद्दीन महमूद की। चलिए, उसकी बात करने से पहले मैं आपको एक निर्देश देना चाहता हूँ कि अगर आपको यह वीडियो पसंद आ रहा हो तो हाँ, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। लाइक करने से हम समझ पाते हैं कि कितने लोगों को ये वीडियो पसंद आया, हमारे वीडियो बनाने का उद्देश्य पूर्ण हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। हाँ, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन जिससे नए वीडियो को आपको मिलते रहें, क्योंकि अभी हिस्ट्री पर हम लगातार चर्चा जारी रखेंगे। हिस्ट्री आपकी बेहद इंपॉर्टेंट विषय है, तो हम लगातार इसको लेकर चलेंगे। अगर हिस्ट्री में आपको मास्टर बनना हो तो हाँ, इस चैनल को आपको सब्सक्राइब करना अनिवार्य है। चलिए चर्चा करते हैं नासिरुद्दीन महमूद के बारे में। जो नासिरुद्दीन महमूद था वो उसका शासनकाल जान लीजिए। 20 साल तक इसने शासन किया, 1246 से 1266 ईस्वी तक। 1246 से 1266 ईस्वी तक। आप सोच रहे होंगे कि 20 साल इसने शासन किया अर्थात एक अच्छा राजा था। जी नहीं, इसका भी कोई अस्तित्व नहीं था। दिल्ली सल्तनत गुलाम वंश में इसका भी कोई अस्तित्व नहीं है, क्योंकि इसके शासनकाल में संपूर्ण सत्ता चालीसा के सरगान और नायब बलबन के हाथों में थी। बलबन ने ही तो इसे राजपद दिलाया था, किसकी? मशहूद शाह की हत्या करके। तो संपूर्ण सत्ता जो है वो चालीसा और सरगना के नायब बलबन के हाथों में थी। ठीक है। अगली बात, इसने बलबन से खुश होकर इसे उल्गू खां की उपाधि प्रदान की थी, जो कई बार पूछा जा चुका है। एसएससी, रेलवे, एनटीपीसी में ये कई बार रिपीट होता रहा है और मुझे उम्मीद है इस बार भी रिपीट होगा। तो आपको पढ़ना इम्पॉर्टेंट है। जितने भी टॉपिक हैं आपको रिपीट होंगे। क्वेश्चन आपकी परीक्षा में फंसेंगे, तब आप सोचेंगे एग्जाम तक चैनल कितना असली जानकारी देता है। जो क्वेश्चन पूछा जाता है वहीं से जानकारी देता है। तो आप जान लीजिए, उल्गू खां की उपाधि बलबन को किसने दी? ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता रहा है, तो नासिरुद्दीन महमूद ने दी। अगला, ये शमसी वंश का अंतिम शासक था। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि ये शमसी वंश का अंतिम शासक था। उसके बाद इसका उत्तराधिकारी हो जाता है बलबन। बलबन जो है फिर इसका उत्तराधिकारी हो जाता है, क्योंकि नासिरुद्दीन महमूद का कोई पुत्र था नहीं तो नासिरुद्दीन महमूद की कोई पुत्र संतान या थी नहीं, इसलिए बलबन ही सुल्तान बन जाता है। तो बलबन ही सुल्तान बन जाता है। चलिए बलबन के बारे में पढ़ते हैं। जी हाँ, तो मैं आपको बताना भूल गया कि यहाँ हम सिर्फ नासिरुद्दीन महमूद, मसूद शाह और रजीद सुल्तान के बारे में पढ़ेंगे। 3 शासक यहाँ बात करेंगे। बलबन बेहद इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं और कई सारे टॉपिक्स हैं इसके बारे में बताने के। तो ये वीडियो काफ़ी लंबा खिंच जाता, इसलिए आपको मैंने सिर्फ यहाँ पर नासिरुद्दीन महमूद तक चर्चा की है। आगे बलबन की चर्चा हम करेंगे। उसके बाद कैकुबाद एवं क्यूमर्स की बात करेंगे। वहाँ से गुलाम वंश समाप्त हो जाता है। उसके बाद हम खिलजी वंश की शुरुआत कर देंगे। ठीक है। तो ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, इसको शेयर अवश्य कीजिएगा। व्हाट्सएप में जाइए, आपके फेसबुक में जाइए, इस वीडियो को फैला दीजिए। दूर दूर तक इस वीडियो को फैलना चाहिए। यही आपसे उम्मीद करते हैं, यही विश्वास रखते हैं कि आप पूरी उम्मीद के साथ इस वीडियो को ख़त्म करता हूं कि आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और अपने कमेंट बॉक्स में बताएंगे आपकी जो राय होगी और हाँ, वीडियो को शेयर अवश्य करेंगे। ठीक है, ठीक। चलिए, ठीक, बाय बाय।